में जलन का होना, लाल हो जाना, उसके साथ साथ बार बार छींके आना, नाक से पानी बहना, इस मौसम में ये सबसे ज्यादा सिम्टम्स आ रहे हैं पेशेंट को जो एलर्जी के पेशेंट हैं। अगर आपको भी ऐसी ही कोई एलर्जी है तो आप होम्योपैथिक दवा जरूर ट्राई करें। होम्योपैथी की दवा आर्सेनिक एल्बम अच्छा काम करती है ऐसे केसेस में। 30 पोटेंसी में आप ले सकते हैं 2-2 बूंद डायरेक्टली जीभ पे दिन में 2 बार। जितना हो सके अच्छे रिजल्ट्स के लिए डॉक्टर से कंसल्ट करने के बाद ही अपना ट्रीटमेंट स्टार्ट करें। अगर आप हमसे कंसल्ट करना चाहते हैं तो दिए गए नंबर पर अपनी अपॉइंटमेंट बुक करा सकते हैं या हमारे क्लिनिक पर विजिट कर सकते हैं। क्लिनिक का एड्रेस है डॉक्टर सोनिया नैन होम्योपैथी स्किन केयर एंड फिजियोथेरेपी क्लिनिक, अपोजिट डिस्ट्रिक्ट कोर्ट, हुड्डा रोड, कैथल।